सो अगर मैं थोड़ा सा रेव करूँ वो नॉकिंग जो है फट। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है राडियोग्राफर तुषार। बड़ों को नमस्कार, छोटों को प्यार। अच्छी चीज़ें करते रहो यार। सो गाइस, आज हमारे साथ में है पल्सर NS 400Z। ये जो है रेसिंग रेड कलर है। आज इसका जो राइड रिव्यू बनाएंगे। होप बारिश नहीं गिरेगी, फिलहाल तो बादल दिख रहा है, अगर गिरी तो रुकना पड़ेगा। बट थैंक यू सो मच सूर्योदय बजाज। मैं शोरूम से जस्ट अभी निकला हूँ एंड हैज़र्ड ऑन कुछ इस तरह से उसका लुक है। आप देख सकते हो कैसा लग रहा है। वैसे तो मैंने इसका जो है शोरूम के अंदर जो रिव्यू बनाया हुआ है वो आप जाके ज़रूर चेक कर सकते हो। इसके फीचर्स के बारे में सब कुछ बता। बट आज हम लोग जो है स्पीड चेक करेंगे, पावर चेक करेंगे उसका। अगर मुझे मौका मिला तो मैं लाइट भी चेक करूँगा। तो सीधा रोड पे जाते हैं एंड इसको थोड़ा चला के देखते हैं। फर्स्ट टाइम मैं चला रहा हूँ अभी NS 400Z। लेट्स गो ऑन अ राइड। सो 5 फुट 4 इंच मेरा हाइट है एंड इसकी जो सीट हाइट है वो है 807 mm एंड हैज़र्ड ऑफ। ओके सो इस हिसाब से कुछ उसका इंस्ट्रूमेंट का स्टल है। मैं ऑन करके फिर से दिखाऊंगा आपको। लेट्स सी, ट्रक आ रही है। का पावर। फिलहाल थोड़ा मैं ज़रा ट्रैफिक से निकल के मेरा जो लोकेशन है वहाँ पर पहुँचा हो गया। मैं इजीली उसका सब कुछ आपको जो रिव्यू बता पाऊँगा। फिलहाल अभी जो है इंडिकेटर्स मैंने दे दिया है एंड यहाँ पे चलो मेरे को टर्निंग रेडियस भी पता चल जाएगा टर्न मारने के लिए। टर्निंग रेडियस काफ़ी अच्छा है। नाइस। बारिश आनी शुरू थोड़ी थोड़ी एंड मेरा बाइक जो है अविनाश चला रहा है। अविनाश है मेरे साथ में। हेलो अविनाश। तो अविनाश है साथ में, वो मेरी बाइक चला रहा है। लेट्स सी, देखते हैं। मैं मेरे बाइक पे भी जो है माउंट कर गया। फिर किरण आने वाला है तो राइड करते हुए भी शॉट्स अगर मिल जाएंगे तो अच्छा है। तो फिलहाल अभी जो है राइडिंग का मज़ा लेते हैं एंड इसका मोड्स भी चेंज करके देखेंगे। ब्रेकिंग काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। 320 mm फ्रंट में और पीछे 230 mm। तो फिलहाल थोड़ा आगे जाते हैं। तो अभी हम लोग आ चुके हैं थोड़े ट्रैफिक में, क्योंकि मधुबन जाने के लिए थोड़ा सा ट्रैफिक यहाँ पे मिलता है। एंड इसका जो 168 का जो ग्राउंड क्लियरेंस है, तो मैं 2-3 स्पीड ब्रेक से गया तो गाड़ी कुछ टच नहीं हुआ। अंडर बेली एग्जॉस्ट होने के बाद भी जो है नीचे कुछ टच नहीं हुआ। तो अच्छा खासा ग्राउंड क्लियरेंस है। एंड रेन और स्पोर्ट्स पे मैंने जो है मोड चेंज करके देखे। काफ़ी बोला ना कि काफ़ी अच्छा डिफरेंस पता चला मुझको, क्योंकि पहले मैंने जो है रेन मोड पे डाला था बिकॉज ऑफ रेन। मैंने टेस्ट करने के लिए और इतना एक्सीलरेटर दे रहा था, ज़्यादा जो है पावर नहीं मिल रहा था, क्योंकि ऑब्वियसली रेन मोड पे आपको पावर कम मिलती है क्योंकि रेन से सेफली बचने के लिए। एंड जब भी मैंने इसको स्पोर्ट्स मोड पे, अभी फिलहाल स्पोर्ट्स मोड पे है, स्पोर्ट्स मोड पे शिफ्ट किया तो जो पावर मुझे पता चला कि भाई 40 का पावर जो अभी है इसमें हो। मैं थोड़ा अभी पुल करके देखता हूँ। सेकंड गियर पे बाइक है एंड हियर आई गो। ओह नाइस। 4th गियर में भी 100 पार हो गया। ये तो मैंने ज़्यादा उसको पुल नहीं किया। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। ABS भी काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। ABS थ्रॉटल का जो रिस्पॉन्स है वो काफ़ी अच्छा है। एंड फिलहाल तो अभी अंधेरा हुआ नहीं है, तो मैं जो है जो डिस्प्ले मुझे काफ़ी अच्छे से दिख रहा है। काश धूप होता तो मैं अच्छे से बता पाता कि धूप का इसके अंदर क्या रिव्यू है। इसका ब्राइटनेस भी चेंज कर सकते हो। अभी फ़िलहाल लेट मी चेक। मैंने सेटिंग्स में देखा था कि आपको यहाँ पे ब्राइटनेस भी मिलता है। फ़िलहाल हम यहाँ से थोड़ा जाते हैं व्हीकल इन्फो में
थोड़े स्टिफ है, इसके जो शॉक्स है वो थोड़े स्टिफ है। अभी मैं स्पोर्ट्स मोड पे भगा रहा हूँ। एंड देखो मैंने स्पीड ब्रेकर भी बम्प किया, कोई इशू नहीं, ऑल गुड। सो गाइस अभी इसका हम लोग जो है टेस्ट करते हैं कि इसका स्पीड क्या है एंड और स्पोर्ट्स मोड पे। फ़िलहाल अभी तो है स्पोर्ट्स मोड पे ही है। अगर आप व्हीकल इन्फो पे जाते हो राइड मोड पे तो आपको दिखाएगा स्पोर्ट। इसका मोड चेंज करने एकदम इजी है, जो मैंने रिव्यू में बताया था वो चेंज नहीं कर पा रहा था क्योंकि सब कुछ कनेक्टेड नहीं था वो जो है बाइक शोरूम में, तो इसके लिए डिस्प्ले भी इस पे। सो एकदम सिंपल है, रोड पे जाना है, एक बार सेट दबाओगे तो रोड मोड एक्टिवेट हो जाएगा। तो जैसे ही आपको वापस जो है स्पोर्ट्स मोड पे आना है तो फिर से जाके आपको जो है स्पोर्ट्स पे जाके और एक बार सेट करना है तो ऑटोमेटिकली स्पोर्ट्स मोड सिलेक्ट हो जाएगा। बट जितना मुझे पता है, अभी मैंने जस्ट एक्सपीरियंस किया कि बाइक जो है रुकी हुई रहनी चाहिए, और बंद रहेगा तो भी होती है, ऑन रहेगी तो भी होती है। तो अगर आप जो है बाइक रुकी हुई रहेगी तभी जो है आप मोड चेंज कर पाओगे। तो फिलहाल अभी जो है हम लोग सीधा ट्राई करते हैं कि कैसा है इसका स्पीड। ये है फर्स्ट गियर एंड ऑन। वाओ, सो पीछे कोई नहीं, एक्टिवा आ रही है, एक्टिवा को जाने देते हैं, कोई कार नहीं है। एंड फर्स्ट गियर, 1 2 3 गो। 40 25 एंड ये लगाया मैंने ABS ब्रेक्स। सो फिफ्थ गियर पे था, अराउंड 80+ मैंने ब्रेकिंग किया। सो ABS काफ़ी अच्छा खासा काम कर रहा है। Let's take a turn. किरण भाई भी अपने आ गया। फोर्थ गियर पे आराम से 100 जाती है, फोर्थ गियर पे। एंड ABS जो है काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। मैंने पहले रेयर लगाया, फिर स्पीड कम होने के बाद फ्रंट, तो रेयर ब्रेक काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। हमारे राइड विद किरण भी आ गए हैं एंड अविनाश भाई पहले ही से प्रेजेंट। अभी सामने जो है छोटा सा एक टर्न है, तो मैं यहाँ पे एक यू टर्न मार के आऊँगा और यहाँ पे एक थोड़ा जगह है, तो इधर मैं एक सर्कल मार के देखता हूँ कि इसका टर्निंग रेडियस कैसा है, तो हमको पता चलेगा कि सिटी में एंड ऑल से कितना ईजी है। सो छोटा सा टर्न लेके देखते हैं। मैं से मार रहा हूँ टर्न बिना पैर नीचे रखे एंड यस, पैर नीचे नहीं रखा, काफ़ी अच्छे से हुआ। एंड अभी यहाँ पे जो है हम सर्कल्स करेंगे। लेट्स सी, देखते हैं कि सिटी में कैसा होता है। एंड फुल सर्कल मारूंगा मैं बिना पैर नीचे रखे। सो 174 kg का ये बाइक है एंड मैंने बोलता ना कि 2 सर्कल्स लगाए, मुझे कुछ वेट ज़्यादा महसूस नहीं हुआ। मतलब बोलते ना निम्बल है, ज़्यादा हैवी नहीं है। तो सिटी में भी अगर आप चला रहे हो, थोड़ा टर्न विंड डाला तो आराम से आप चला पाओगे। एंड 40 का पावर है फिलहाल, अभी स्पोर्ट्स मोड पे फुल पावर है हमारे पास, तो कोई इशू नहीं है। अभी इसका ब्रेकिंग चेक करते हैं कि ब्रेकिंग एंड ऑल कैसा है। सो लेट्स गिव अ ट्राई। एंड फ्रंट ब्रेक एंड दोनों मतलब ABS का यूज़ करेंगे एंड फिर ट्रैक्शन कंट्रोल भी। मैंने एक देखा कि अभी फ़िलहाल इस पर ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन है, तो कोई इशू नहीं आ रहा। ऑफ करेंगे तो मुझे शायद से लगता है कि मड के इधर थोड़ा ज़रा बर्नआउट जैसा होगा, बट अभी फिलहाल ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन है एंड स्पोर्ट्स मोड पे है। ब्रेक करके देखते हैं अभी। एंड 50 की स्पीड पे मैंने
सो काफ़ी अच्छा ब्रेक है। मैंने बोलते ना कि एक सेफ़ एनवायरनमेंट में किया, क्योंकि यहाँ पे मुझे लगा कि ब्रेकिंग करना चाहिए इसके लिए कि पीछे कोई गाड़ी नहीं है। अभी थोड़ा हाई गियर पे जो है ब्रेकिंग करके दिखते हैं। क्लच फुल है, इसके लिए थोड़ा मुझे दिक्कत है, क्योंकि मैं हाफ क्लच पे मोस्टली गाड़ी चलाता हूँ मेरी। क्लच मुझे बोल देना कि हाफ क्लच करेंगे तो मच बेटर होगा मेरे हिसाब से। आपको जैसा जमता है आप उस हिसाब से आप सेट कर सकते हो। मोस्टली मैंने देखा है कि पब्लिक सब लोग जो है हाफ क्लच पे ही बाइक चलाती है। अभी हम लोग जो है हाई स्पीड पे ब्रेकिंग करके देखते हैं। ग्रेमिका की ब्रेक्स का रिस्पांस काफ़ी अच्छा है। मैंने फुल ABS पे जो है दोनों ब्रेक्स मार के देखे, काफ़ी अच्छा मुझे रिस्पांस मिला। अभी हम लोग ट्राई करते हैं जो है रोड मोड पे देखते हैं कि कैसा हम लोग को जो है पावर मिलता है। तो अभी रोड मोड पे मैंने शिफ्ट कर दिया है, तो रोड मोड पे ओके है। सो रोड मोड पे मतलब ठीक है। स्पोर्ट्स मोड पे जो है अच्छा खासा पावर मिलता है आपको, इसमें थोड़ा कम पावर है। एंड रेड मोड पे एकदम कम पावर मिलता है, तो दैट इज़ रियली गुड। ऑफ रोड तो मैं कभी करूँगा नहीं, नई गाड़ी है ये। सो और ये मैंने 100+ स्पीड पे ब्रेकिंग किया। सो काफ़ी अच्छा है। ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ था, तभी मैंने ब्रेकिंग करके देखा। ट्रैक्शन कंट्रोल का और ब्रेकिंग का तो वैसे तो कुछ लेना है नहीं, मैंने सिर्फ बताने के लिए आपको बता। ट्रैक्शन कंट्रोल तो इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग कि जब भी आप पिकअप लेते हो वो टाइम पे काम में आता है। अभी ट्रैक्शन कंट्रोल को हम लोग कर लेते हैं ऑन। ओके, ऑफ़ करने के लिए जो है जब भी ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ़ करना होता है स्पोर्ट्स मोड पे ही होता है। तो ऑफ़ करने के लिए आपको जो है ज़्यादा देर तक जो है रिलीज़ करना पड़ता है, दबा के रखना पड़ता है बटन। एंड जब भी ऑन करते हैं तो 1 क्लिक पे ऑन हो जाता है। अभी कम RPM पे चेक करते कि कम RPM पे कैसा रिस्पॉन्स है, कि नॉकिंग हो रही है कि नहीं। सेकेंड गियर पे हूँ एंड स्पीड है 30 के नीचे, 30 रखते हैं। 30 पे है स्पीड एंड थर्ड गियर पे हूँ। एंड अभी फोर्थ गियर पे हूँ। अभी भी फ़िलहाल कोई नॉकिंग नहीं है, 30 पे कोई इशू नहीं आ रहा है, तो मैं आराम से चला सकता हूँ। हल्का सा आ रहा है नॉकिंग। 5th गियर पे ट्राई करते हैं एंड मैंने छोड़ दिया है एंड 30 पे है। हल्का सा एक नॉकिंग मुझे फील हो रहा है 30 पे। अगर मैं उसको थोड़ा रेव करूँ तो नॉकिंग जो है 40 के ऊपर जो है नॉकिंग चले जा रहा है। तो अगर फिर से मैं कम करूँ, मैंने क्लच दबाया नहीं है, 5th गियर पे बाइक है। थर्ड गियर पे इतना नॉकिंग नहीं है जो नॉर्मल मैंने बाइक्स पे देखा है, उतना नॉकिंग नहीं है। तो इवन आप हाई गियर पे हो एंड आप ट्रैफिक में हो तो कोई इशू आने नहीं वाला है, तो भी आप आराम से चला सकते हो। हाई गियर पे तो 5th गियर पे कोई होता नहीं है, थर्ड गियर पे मोस्टली होता है। अभी फ़िलहाल जो अगर 30 से कम स्पीड जा रहा है तो तभी नॉकिंग फील हो रहा है, गाड़ी बंद नहीं पड़ रही है अभी तक। सो ये एक जो इंजन का रिस्पॉन्स होता है वो काफ़ी अच्छा है। मैं थोड़ा फिर से गियर डाउन कर लेता हूँ और U-टर्न मारता हूँ तो मुझे और अच्छे से पता चलेगा। यहाँ पे पूरा पानी भरा हुआ है एंड पब्लिक जो है एंजॉय कर रही है गाड़ी धोने के लिए। फिर से 30 की स्पीड सेकंड गियर, 30 की स्पीड थर्ड गियर, फोर्थ गियर
5th गियर। सो अगर मैं 5th गियर पे हूँ, 31 चल रहा है, नॉकिंग हल्का सा है बट गाड़ी बंद नहीं पड़ रही है। सो अगर मैं थोड़ा सा रेव करूँ, वो नॉकिंग जो है 40 के बाद वो नॉकिंग चला जाता है, इतना नॉकिंग नहीं है। सो अगर मैं फिर से उसका अगर जो है रेव कम करता हूँ, हाँ, तो अगर बाइक अगर स्पीड 25 से कम जाती है तो नॉकिंग का चांसेस ज़्यादा है, हाई गियर पे बंद पड़ सकती है। अभी तो फिलहाल तो मैंने 27 पे था, तभी बंद होनी पड़ी, मैंने जो है गियर डाउन कर दिया, तो फिलहाल तो कोई इशू नहीं अभी। सो काफ़ी अच्छा लगा मुझे ये इंजन का रिस्पॉन्स। सो गाइस काफ़ी मज़ा आया बाइक चला के। थोड़ा ये व्यू काफ़ी अच्छा था ब्रिज के ऊपर से, तो सोचा कि आपको दिखा दूँ। सो काफ़ी अच्छा ब्रिज है, इसको कहते हैं वसई, एंड वो पूरा सॉल्ट पैंस है। सो गाइस ये एक राइड रिव्यू था, होप आपको पसंद आया होगा। सो यहाँ तक अगर आपने देख लिया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड कमेंट करके बताइए ये रिव्यू कैसा था एंड ऑल, एंड प्लस आप शेयर कीजिए जो भी जितने भी जिसको बजाज पसंद है या फिर जिनको राइडिंग का शौक है। सो दैट्स इट अबाउट दिस वीडियो गाइस। मेरा नाम है राइडोग्राफर तुषार। बड़ों को नमस्कार, छोटों को प्यार, अच्छी चीज़ें करते रहो यार। थैंक यू। 12 seconds later.